अगर आप अपनी छींक को रोकते हो तो ये वीडियो जरूर देख लेना। दरअसल जब भी हमें छींक आती है तो उससे पहले हमारी छाती और सर में बहुत ज्यादा प्रेशर बढ़ जाता है ताकि नाक में मौजूद डस्ट और अदर पार्टिकल्स इस प्रेशर के साथ बाहर निकल जाएं। लेकिन अगर कोई इंसान छींक को रोकने की कोशिश करता है तो ये बढ़ा हुआ प्रेशर अंदर ही रह जाता है, जो कि बहुत खतरनाक होता है क्योंकि इससे कान के पर्दे फटना, गले में छेद, फेफड़े कोलैप्स होना और आँख नाक की नसों को फटना भी हो सकता है। इसलिए कभी छींक को रोकना नहीं चाहिए बल्कि आने के बाद कहना चाहिए ब्लेस यू।